हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप। मैं ऋतु तिवारी बहुत स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर। आज का वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है उन लोगों के लिए जो रात में सो नहीं पाते और उसका कारण है खर्राटे, स्नोरिंग। वैसे ज्यादा प्रॉब्लम तो उनके साथ में सोने वालों को होती है, जो कि सुबह उनका मजाक भी उड़ाते हैं, जैसे कि आपके खर्राटों से तो खिड़कियां टूट जाए, या फिर आपके खर्राटों की वजह से हम सो नहीं पाए, या फिर तलाक के भी कारण होते हैं खर्राटे। वैसे तो ये बहुत ही छोटी सी चीज है, लेकिन इसकी वजह से बहुत ही परेशानियां हो सकती है। तो आज जानते हैं खर्राटे क्यों आते हैं और हम क्या कर सकते हैं कि खर्राटे ना आए। सोते समय खर्राटे लेना मतलब शोर शराबा। वैसे ये पुरुषों में और अधिक वजन वाले लोगों में होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है खर्राटे और खराब हो सकते हैं। कभी कभी खर्राटे लेना कोई सीरियस बात नहीं है, ये ज्यादातर आपके बेड पार्टनर के लिए परेशानी होती है। लेकिन अगर आप लंबे समय तक खर्राटे लेते हैं तो आप न केवल अपने करीबी लोगों के नींद के पैटर्न को परेशान कर रहे हैं, बाधित कर रहे हैं, बल्कि आप अपनी क्वालिटी स्लीप को भी हर्ट कर रहे हैं। खर्राटे लेना अपने आप में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जैसी हेल्थ इश्यू का लक्षण है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया मतलब सोते समय सांस का रुकना। अगर आपका पार्टनर ये कहता है कि खर्राटे लेने के दौरान पूरी तरह से कभी कभी आपकी सांस बंद हो जाती है, तो आप प्लीज अपने डॉक्टर से बात करें, क्योंकि ये बहुत ही सीरियस हेल्थ इश्यू है जो आगे चलकर हार्ट डिजीज भी बन सकता है। आपके खर्राटों का इलाज करने के लिए आपका डॉक्टर आपके लाइफस्टाइल में बदलाव की सिफारिश करेगा। तो आइए जानते हैं कि वो कौन से चेंजेस हैं जिनसे आप अपने खर्राटों को कम कर सकते हैं और धीरे धीरे आपके खर्राटे बंद भी हो सकते हैं। तो खर्राटों को रोकने या शांत करने के लिए सबसे पहले आपको अपना वेट लॉस करना पड़ेगा। अगर आपके खर्राटे आपके वेट बढ़ने के बाद में बढ़ गए हैं तो वेट लॉस से वो कम हो जाएंगे, क्योंकि जब हमारा वेट बढ़ जाता है तो हमारे गर्दन के पास में ज्यादा मसल्स हो जाते हैं जो खर्राटों में योगदान करते हैं। वजन कम करने से खर्राटों को कम करने में बहुत मदद मिलेगी। दूसरा, आपको करवट लेकर सोना है। अपने पीठ के बल लेटने से आपकी जीभ आपके गले में पीछे की ओर गिरती है, जो एयरवे को नैरो कर देती है, छोटा कर देती है, जो कि एयर के फ्लो को, वायु प्रवाह को बाधित करता है। इससे वाइब्रेशन उत्पन्न होते हैं और वो खर्राटों की आवाज बनता है। तो हमेशा आप करवट लेकर सोने की कोशिश करो। यदि आपको लगता है कि हमेशा आप सीधे हो जाते हैं नींद में, तो कई लोग टेनिस बॉल रखते हैं हमारे नीचे, जिससे कि जैसे ही आप करवट लेंगे वो बॉल आपको चुभेगी और आप फिर से करवट पे आ जाएंगे। थर्ड, अपने बिस्तर को सिर की तरफ से थोड़ा उठा दीजिए, कम से कम 4 इंच उठा दीजिए। इससे आपके एयर फ्लो में आसानी होगी। लेकिन अगर आपको कुछ नेक से संबंधित परेशानी है तो आप ऐसा मत कीजिए, वरना दर्द बढ़ सकता है। नेजल स्ट्रिप आती है आजकल, वो नेजल स्ट्रिप आप अगर लगा लेंगे अपनी नाक पर, तो वो आपके नाक को थोड़ा सा खींच के रखती है, जिससे कि आपकी सांस बढ़ जाती है। ऐसे ही नेजल डिलेटर का भी आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट, नाक में जो रुकावट आती है, अगर नाक में आपके गंदगी जमा है, जैसे कि अगर हमें कोई एलर्जी हो जाती है, कोल्ड हो जाता है, तो हमारी नाक कंजेस्टेड हो जाती है, उसकी वजह से भी हमें खर्राटे आते हैं। क्योंकि जब हमारी नाक कंजेस्टेड होगी तो ऑटोमेटिकली हम मुंह से सांस लेने लग जाएंगे और फिर खर्राटे आएंगे। अगर ये बहुत दिनों से चला आ रहा है तो आप अपने डॉक्टर से नेजल स्प्रे मांग सकते हैं, स्टेरॉइड स्प्रे भी आते हैं, आप वो सब यूज कर सकते हो। नेक्स्ट, आपको अल्कोहल को अवॉइड करना पड़ेगा जस्ट बिफोर स्लीपिंग। कम से कम सोने के 2 घंटे पहले तक अल्कोहल ना पिए। स्मोकिंग भी छोड़नी पड़ेगी आपको, क्योंकि सिर्फ खर्राटे ही नहीं, बहुत सारी बीमारियां हो सकती है स्मोकिंग से। तो स्मोकिंग तो आप बिल्कुल छोड़ दीजिए। प्रॉपर नींद लीजिए। वैसे तो इसके और भी स्वास्थ्य लाभ होते हैं। वैसे खर्राटों के लिए नेजल स्प्रे आते हैं, होम्योपैथिक उपचार भी है, पर वो थोड़ा सा काम करता है। थोड़ा आपको अपनी लाइफस्टाइल भी चेंज करनी चाहिए, क्योंकि यदि आपका साथी खर्राटे ले रहा है तो आप कभी कभी निराश होने के साथ साथ थकान भी महसूस करते हो। जो भी मैंने उपचार बताए हैं वो आप जरूर यूज कीजिए। बाय द टाइम आपके खर्राटे रुक रहे हैं, आपका साथी ईयर प्लग यूज कर सकते हैं, या फिर बैकग्राउंड में कोई म्यूजिक चला सकते हैं, या फिर आप टेबल फैन वगैरह कुछ चला लीजिए अपने साथ में, जिससे कि वो खर्राटे के शोर को मास्क कर दे, कम कर दे। इससे आपकी नींद थोड़ी ठीक हो जाएगी। अगर बहुत ज्यादा परेशानी है तो आप डॉक्टर से स्लीप स्टडी करवा सकते हो।
उसके अंदर आपके घर पे कोई आएगा या फिर आपको हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा, जहां वो एक रात के लिए एक मशीन आपको ऑब्जर्व करेगी, आपकी ब्रीदिंग पैटर्न, आपका हार्ट रेट, स्लीप पैटर्न, सब कुछ। और फिर अगर आपको कोई परेशानी है स्पेसिफिक तो आपका डॉक्टर आपका इलाज कर सकता है। एक मास्क भी आता है CPAP, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। इसको भी अगर आप अपने नाक पर लगा लेते हैं तो एयर प्रेशर बना रहता है कंटिन्यूअस, और आपके खर्राटों की समस्या धीरे धीरे खत्म हो जाती है। तो ये सारे चेंजेस अपने लाइफस्टाइल में करिए, धीरे धीरे आपके खर्राटे बिल्कुल बंद हो जाएंगे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा। कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को भी टैप कर देना, जिससे कि हम नए वीडियोस में मिल सके सबसे पहले। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।